हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल जरा हट के। दोस्तों आज मैं आपको कोई भी थ्योरिटिकल नॉलेज नहीं देने वाला हूं दोस्तों। आज मैं सीधा आपको प्रैक्टिकल बताऊंगा दोस्तों। प्रैक्टिकल में आज मैं क्या क्या दिखाने वाला हूं और क्या क्या बताने वाला हूं दोस्तों, मैं वो आपको सबसे पहले बता देता हूं दोस्तों। आज मैं जो आपको प्रैक्टिकल में दिखाने वाला हूं, जो बताने वाला हूं दोस्तों, वो है दोस्तों, आज हम सबसे पहले आपको दिखाएंगे मल्टीमीटर क्या होता है, क्लैम्प मीटर क्या होता है, मेगर क्या होता है दोस्तों। और इसके साथ साथ दोस्तों हम किसी भी नए मोटर को लगाने से पहले हमें किन किन चीजों का आवश्यकता होता है दोस्तों, और हमें क्या क्या चेक करना होता है किसी भी नए मोटर को लगाने से पहले। तो दोस्तों अगर आपको देखना है, अगर आपको डायरेक्ट प्रैक्टिकली देखना है, आपको अभी तक अगर आपने नहीं देखा है दोस्तों मोटर का ट्रायल कैसे लेते हैं, मोटर को किसी भी लगाने से पहले हमें क्या क्या चेक करने जरूरत होता है दोस्तों, तो इसके लिए दोस्तों आप हमारे इस वीडियो को जरूर देख सकते हैं दोस्तों। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो अच्छा लगेगा दोस्तों तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर अच्छा नहीं लगा होगा दोस्तों तो हमें कमेंट करके बताइएगा कि आपको इसमें क्या चीज अच्छा नहीं लगा है। तो चलो दोस्तों ज्यादा समय न लेते हुए मैं सीधा वीडियो पे आता हूँ दोस्तों। सबसे पहले दोस्तों मैं जिस चीज को दिखाने वाला हूँ वो है दोस्तों मेगर। दोस्तों सबसे पहले मैं मेगर देख लीजिए दोस्तों। ये मेगर जो होता है दोस्तों, हम इसे मोटर का रेजिस्टेंस मेगर इंसुलेशन टेस्ट करते हैं दोस्तों। ये हमेशा मेगा ओम में आता है दोस्तों। ये देखिए इसमें दो लीड लगे होंगे दोस्तों। दो लीड को मैं आपस में शॉर्ट करके अगर दिखाता हूँ तो उसका मेगा जो है दोस्तों 0 आएगा। इससे ये सिद्ध होता है अगर किसी भी मोटर के टर्मिनल और बॉडी के बीच में लगाएंगे दोस्तों, अगर मोटर शॉर्ट सर्किट होगा दोस्तों तो उसका मेगर 0 आएगा, नहीं तो उसका मेगर ज्यादा आएगा दोस्तों। ये दोस्तों एक इनफाइनाइट से लेकर 0 के बीच में से टर्मिनल बने रहते हैं दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, मैंने इसको लीड को शॉर्ट किया और आपस में एक बार बटन को प्रेस किया वापस, तो ये देखिए हमारा मेगर जो है 0 बता रहा है दोस्तों। ये देख लीजिए दोस्तों, इससे पता चलता है कि हमारा सर्किट शॉर्ट सर्किट है दोस्तों। अब मैं आपको इसमें दोस्तों एक चीज और करके दिखाने वाला हूँ दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, टेस्टर मैंने लगाया। टेस्टर लगा के बाद लीड को जलाता हूँ दोस्तों, तो हमारा टेस्टर जलने लगता है। इससे सिद्ध होता है दोस्तों मेगर के अंदर कुछ वोल्टेज होता है दोस्तों। ये देख लीजिए, इसलिए दोस्तों कभी भी मेगर को यूज करते हुए उसके दोनों टर्मिनल को हाथ से नहीं पकड़ना चाहिए। ये देख लीजिए दोस्तों, मेगर को मैंने जलाया, बटन दबाया, टेस्टर जलना शुरू हो गया दोस्तों। ये एक बार ध्यान से फिर से देख लीजिए दोस्तों। अब मैं आगे बात करने वाला हूँ दोस्तों मल्टीमीटर के बारे में दोस्तों। ये देख लीजिए दोस्तों, मल्टीमीटर होता है। मल्टीमीटर का यूज कहाँ करते हैं वो भी मैं अभी आपको दिखाऊंगा दोस्तों। इस मल्टीमीटर से दोस्तों हम रेजिस्टेंस चेक करते हैं, वोल्टेज चेक करते हैं, जो कि एसी और डीसी दोनों वोल्टेज बताता है दोस्तों। इससे बहुत सारे ऑप्शन है, लेकिन मैक्सिमम चीज हम दोस्तों इससे रेजिस्टेंस, कंटिन्यूटी और वोल्टेज ही चेक करते हैं दोस्तों। ज्यादातर यूज यही होता है दोस्तों इस मल्टीमीटर से। अभी मैं आपको कंटिन्यूटी करके दिखाता हूं दोस्तों। कंटिन्यूटी कैसे चेक करते हैं किसी भी केबल का, किसी भी सप्लाई का दोस्तों। ये देख लीजिए दोस्तों, हमको क्या करना है, कंटिन्यूटी में डालना है और दोनों मल्टीमीटर का लीड को प्रेस दबाना है आपस में, तो सटाना है मतलब दोस्तों, तो हमारा कंटिन्यूटी 0 हो जाएगा। तो इससे पता चलता है हमारा शॉर्ट सर्किट। अब ये देख लीजिए दोस्तों, क्लैम्प मीटर है। इस क्लैम्प मीटर से दोस्तों हम करंट को चेक करते हैं। करंट को अगर हम किसी केबल में ऐसे लगाएंगे दोस्तों तो करंट बताएगा। इसके अंदर दोस्तों सीटी लगा होता है। इसके अंदर दोस्तों करंट चेक करते हैं 400 एम्पीयर तक, 2000 एम्पीयर तक। इसके साथ साथ दोस्तों इसमें कंटिन्यूटी चेक कर सकते हैं और इसके साथ साथ इसमें वोल्टेज भी चेक कर सकते हैं, जो कि 750 से 1000 वोल्टेज तक दोस्तों इससे हम चेक कर सकते हैं। अब मैं इसको आगे यूज करके बताऊंगा दोस्तों। अब चलते हैं दोस्तों किसी मोटर को ट्रायल लेते हैं। ये देखिए दोस्तों, इतना सारा मोटर पड़ा हुआ है दोस्तों। इसमें से मैं एक मोटर लेके, छोटा सा मोटर आपको लेकर ट्रायल करके आपको दिखाने वाला हूँ दोस्तों। ये देख लीजिए, एक मोटर दोस्तों मैंने खोल के रखा है दोस्तों। इसी मोटर का आज ट्रायल कैसे लेंगे, इसको लगाने से मतलब आपको पता चल जाएगा किसी मोटर को लगाने से पहले हमें किन किन चीजों की आवश्यकता होता है। ये देख लीजिए, मोटर डेल्टा कनेक्शन किया हुआ है दोस्तों। ये 3.7 किलोवाट का मोटर है दोस्तों। इस मोटर को अभी मैं कनेक्शन करूंगा। कनेक्शन करके आपको डायरेक्ट इसको करंट चेक करके बताऊंगा। सबसे पहले मोटर को लगाने से पहले जो चेक करते हैं वो मैं चेक करता हूँ दोस्तों। सबसे पहले लगाने से पहले हमें मोटर का बैलेंस लेना पड़ना है, यानी कि कितने ओम्स ये दोनों टर्मिनल के बीच में है। रेजिस्टेंस चेक करेंगे दोस्तों। इसका रेजिस्टेंस जैसे दोस्तों मैंने Y और B के बीच में लगाया तो 3.4 ऐसा बता रहा है दोस्तों। अभी देखिए दोस्तों, R और Y के बीच में
इसी तरह दोस्तों हम तीनों टर्मिनल में आपस में एक दूसरे से करके रेजिस्टेंस लेते हैं। फिर उसके बाद दोस्तों मेगर लेंगे हम। मेगर कैसे चेक करेंगे दोस्तों, मेगर का एक लीड बॉडी के साथ तथा एक लीड टर्मिनल के साथ लगाकर बटन को प्रेस करते हैं दोस्तों। अगर हमारा मेगर हाई आया तो मोटर ठीक है, अगर मेगर 0 आया दोस्तों तो मोटर खराब है दोस्तों, यानी कि वाइंडिंग शॉर्ट है। ये देखिए दोस्तों मेगर 200 आ रहा है, 200 आ रहा है दोस्तों, मेगर हमारा 200 आ रहा है। इसका मतलब कि मेगर हमारा शॉर्ट सर्किट, मतलब सॉरी मेरा मोटर का वाइंडिंग शॉर्ट नहीं है दोस्तों। अब बात करते हैं दोस्तों क्लाइम मीटर का। आगे अब दोस्तों मैं आपको सीधा दिखाता हूं दोस्तों मोटर को कनेक्शन करके दोस्तों पैनल में। ये देखिए दोस्तों मैंने एक वायर को कनेक्ट कर दिया है मोटर में। कनेक्ट करने के बाद दोस्तों अब सीधा इसको मैं पैनल की तरफ आपको लेके चलता हूँ। पैनल में दिखाता हूँ दोस्तों किस तरह मोटर को कनेक्ट किया है और कैसे चालू करेंगे। ये देख लीजिए दोस्तों, ये टेस्टिंग पैनल मैंने बनाया है दोस्तों। इसी टेस्टिंग पैनल में हम सारे मोटर का ट्रायल करते हैं दोस्तों। ये देख लीजिए दोस्तों, अभी मैं पैनल आपको खोल के दिखा देता हूँ। ये देखिए दोस्तों मैंने RYB तीनों फेज दोस्तों, एक MCB है दोस्तों, उसी में कनेक्ट कर दिया है दोस्तों। उससे कनेक्ट करके एक कॉन्टेक्टर लगाया दोस्तों, सीटी लगा हुआ है, उसी के थ्रू दोस्तों हम ड्यूल बनाकर इसको चला रहे हैं। बाहर देखिए दोस्तों 2 स्विच भी लगे हुए हैं। ये देख लीजिए दोस्तों, एक ऑफ का है एक ऑन का। जो रेड वाला सिग्नल है दोस्तों वो ऑफ का है, जो ग्रीन वाला है दोस्तों वो ऑन का है। पहले एक बार मैं इंचिंग मारूंगा, मोटर में कुछ प्रॉब्लम तो नहीं है दोस्तों। ये देखिए मैंने इंचिंग मार दिया दोस्तों। अब मैं आपको दिखाने वाला हूँ मोटर को चला करके और करंट लेके। दोस्तों किसी भी मोटर को लगाने से पहले हमें सबसे पहले मेगर चेक करना पड़ता है, उसका रेजिस्टेंस चेक करना पड़ता है, उसके साथ साथ मोटर का वायरिंग चेक करना पड़ता है दोस्तों। ये देखिए दोस्तों हमारा मोटर चालू हो गया है। अब मैं आपको करंट लेकर दिखाता हूँ कि मोटर को करंट कैसे लेते हैं। ये देखिए दोस्तों मैंने जो केबल कनेक्ट किया है मैं वो दिखा रहा हूँ आपको। ये डायरेक्ट टर्मिनल में आया है, डेल्टा कनेक्शन है दोस्तों, RYB जोड़ दिए हैं इसमें। अब ये पैनल में लगा दिया दोस्तों। अब मैं आपको करंट लेके बताने वाला हूँ दोस्तों, करंट कैसे लेते हैं मोटर को। ये देखिए दोस्तों मैं करंट लेके बता रहा हूँ आपको। एक R फेज में 3.2 करंट है दोस्तों। अब Y फेज में भी देख लीजिए दोस्तों कितना करंट है। Y फेज में 4.2 करंट है दोस्तों। और इसके साथ साथ आप B फेज में देख लीजिए दोस्तों, B फेज में कितना करंट आ रहा है। B फेज में दोस्तों 3.5 करंट आ रहा है दोस्तों। आपको करंट लेना आपको पता चल गया होगा दोस्तों। हमें आशा जरूर है दोस्तों कि आपको ये वीडियो जरूर समझ में आएगा दोस्तों। मैं आज कुछ थ्योरिकल नहीं बताने वाला हूँ दोस्तों, मैं सिर्फ आपको ये प्रैक्टिकल करके दिखा रहा हूँ दोस्तों डायरेक्ट। तो दोस्तों इसी के साथ मैं विदा लेता हूँ। अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर करिएगा दोस्तों। आज मैं आपको सिर्फ और सिर्फ प्रैक्टिकल करके दिखाया है दोस्तों, क्योंकि मैं आज कुछ भी थ्योरिकल बातें नहीं किया हूँ दोस्तों। इसलिए दोस्तों मुझे यकीन है अगर आपने अभी तक मोटर का ट्रायल लेना नहीं जानते होंगे तो आज आप सीख गए होंगे। इसके साथ साथ मेगर, मल्टीमीटर एंड क्लाइम मीटर का यूज कैसे किया जाता है दोस्तों वो भी मैंने आपको बता दिया, और इसका यूज कहाँ पे करते हैं दोस्तों वो भी मैंने आपको बता दिया दोस्तों। अगर आपको कुछ भी प्रॉब्लम हो, अगर कुछ इसमें थ्योरिकल नॉलेज लेना चाहते हैं दोस्तों तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा दोस्तों। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ लाइक करिएगा। अगर अच्छा नहीं लगा है दोस्तों, इसमें क्या कमी है दोस्तों वो चीज़ हमको कमेंट करके जरूर बताइएगा दोस्तों। इसी के साथ दोस्तों मैं विदा लेता हूँ। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।